हेलो एवरीवन, आज हम बहुत ही टेस्टी कुरकुरे पकौड़े बनाएंगे और ये बिल्कुल न्यू रेसिपी है। मॉनसून स्पेशल ये रेसिपी है। हम अरबी के पत्तों के पकौड़े बनाएंगे। आपने इससे पहले इस तरह पकौड़े नहीं बनाए होंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप भी इनको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आइए देखिए हमें इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले मैंने अरबी के पत्ते लिए हैं और ये मैंने छोटे साइज़ के लिए हैं। आपको जो साइज़ के मिले वो ले लीजिएगा और इनको धोकर साफ़ कर लीजिएगा। इनका पानी थोड़ा सुखा लेंगे और सुखाने के बाद मैंने इसको बारीक बारीक काट लिया है। अगर मोटे डंठल होंगे तो वो हटा देंगे और इनको हम बारीक काट लेंगे। किसी भी एक बड़े बर्तन में हम रख लेंगे और मैंने इसमें 3 बड़े आलू बारीक बारीक काट कर डाल दिए हैं और एक प्याज है और 3-4 हरी मिर्च है, इसको भी मैंने बारीक बारीक काट कर डाल दिया है। अब हम इसमें और चीज़ें और मसाले डालेंगे। 2 चम्मच मैंने साबुत सौंफ के डाले हैं और ये छोटा चम्मच है। और 1 चम्मच मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाली है। आधा चम्मच हल्दी के पाउडर का हम डालेंगे और 1 चम्मच कुटा हुआ धनिया भी हम इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास पिसा हुआ हो तो ये सब मसाले पिसे हुए भी डाल सकते हैं। और 1 चम्मच अजवाइन का हम डाल देंगे और 1 चम्मच नमक की भी हम डाल देंगे। आप अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। मसाले की क्वांटिटी थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 नींबू का रस भी हम इसमें निचोड़ देंगे, जिससे कि जो हमारे पकौड़े हैं वो ज़्यादा ऑयल अब्जॉर्ब नहीं करेंगे। अब हम इसको हल्के हाथों से मिला लेंगे और 1 कप के लगभग मैंने इसमें बेसन डाला है और 1 बड़ा चम्मच इसमें चावल का आटा डाला है। इससे हमारे पकौड़े बहुत ही कुरकुरे बनकर तैयार होंगे। अब हम इनको मिलाएंगे और अगर पानी की ज़रूरत होगी तो पानी थोड़ा डाल लीजिएगा, अगर ये आपको थोड़ा टाइट लगे। अगर नहीं टाइट लगे तो फिर बिना पानी के ही हम इसको मिलाएंगे और पानी के इसको अपने हिसाब से पकौड़ों के घोल जैसा हम इसको तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है, उसमें हम एक एक पकौड़ा डालते जाएंगे और आंच हमें अभी मीडियम ही रखनी है, ज़्यादा हाई आंच नहीं करनी है, नहीं तो हमारे पकौड़े जल सकते हैं। ऐसे ही हमें इनको सारे पकौड़ों को डालकर बना लेना है और जब ये थोड़ा सा सिक जाएंगे तब हम इनको पलटेंगे। फ्रेंड्स, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आपको न्यू रेसिपी मिल सके। हम इनको हिला देंगे और हिलाकर अब हम इनको चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे, जब तक कि ये चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप इनको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।